कोल्ड कफ इज़ वेरी कॉमन दीज डेज। आपको क्या करना है, कोल्ड कफ से बचने के लिए मुलैठी लेनी है, हल्दी लेनी है, सौंठ लेनी है। तीनों को पाउडर फॉर्म में लेना है, तीनों को बराबर क्वांटिटी में मिक्स कर लेना है। याद रखिए पहले थोड़ी क्वांटिटी बनाइए, एक एक चम्मच के हिसाब से बना लीजिए। उसके बाद में आप इसमें जब भी इसको अच्छे से मिक्स कर देना है, आप एक जार में इसे रख लीजिए और उसके बाद में इसमें एक चम्मच लेकर, छोटा चम्मच, उसमें शहद मिलाकर इसे रात को सोने से पहले खाकर सोना है। इस पे आप गुनगुना पानी या गुनगुना दूध ले सकते हैं। आप देखेंगे धीरे धीरे आपकी ये जो कोल्ड वाली जो आपकी समस्या है वो ठीक होती है, आपको नजर आएगी। बच्चों को भी दे सकते हैं, आप भी ले सकते हैं। ट्राई दिस रेमेडी।